Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM, and here I am back with another video. So I am starting a crash course on process costing. So I have received many comments from all of you that you all are facing little problem in process costing. So as per the votes which you all have given, the maximum votes were given to process costing, and here is a crash course on the process costing chapter which will be clearing all your basic doubts about the process costing, whichever problems you are facing by watching all the sessions. So total crash course contains 7 videos. So from these 7 videos, all the basics of process costing can be clear. I'm going to start with the basic level and I will end up to the advanced level. All the types of questions I'm going to cover in this process costing crash course. So if you are new to the channel, so kindly subscribe it. And if you really like the initiative taken by Last Minute Revision with RSM, then subscribe the channel and share with your friends. So let us start with the session. So if you see the chapter of process costing, it will be carrying total 20 marks in the paper. So we are going to discuss about the basics of process costing in today's lecture. So aaj hum is pure lecture mein process costing ke kuch basic concepts ke bare mein discuss karenge. I usually see that theory is the base of every part, so we need to study the theoretical base first. So today's lecture will be very helpful for you to know the basics of process costing. तो आज हम इसमें प्रोसेस कॉस्टिंग के कुछ इंट्रोडक्टरी बेस को डिस्कस करेंगे. तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे, क्योंकि लास्ट में मैं आपको प्रोसेस कॉस्टिंग सॉल्व कैसे करना है उसका आज एक पहला पार्ट बताऊंगा. सो लास्ट तक बने रहे. थियोरी यूजुअली बोरिंग होता है, प्रैक्टिकल सम सबको अच्छे लगते हैं, लेकिन थियोरी पढ़े बिना हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस में नहीं जा सकते. तो सबसे पहले प्रोसेस कॉस्टिंग क्या है? प्रोसेस कॉस्टिंग इज नथिंग बट इट इज अ मेथड यूज बाय कंसर्न्स हु मैन्युफैक्चर आर्टिकल्स ऑफ यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड्स. तो देखो, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो प्रोसेस के बेसिस पे अपने प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करते हैं. मतलब एक बार अगर उन्होंने कुछ इनपुट किया है तो उस इनपुट से उनका फिनिश प्रोडक्ट बनने तक काफी सारा प्रोसेस लगता है. तो दिस काइंड ऑफ पार्ट इज वेयर प्रोसेस कॉस्टिंग मेथड इज यूजुअली हेल्पफुल, एंड द प्रोसेस कॉस्टिंग इज यूजुअली यूज इन सच काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस वेयर देर आर डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस फॉलोड. तो प्रोसेस कॉस्टिंग इज यूज टू एसरटेन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट एट ईच स्टेज ऑफ मैन्युफैक्चर वेयर मटीरियल इज पास थ्रू वेरियस ऑपरेशंस टू ऑब्टेन अ फाइनल प्रोडक्ट. Example, we are having example over here of manufacturing industries like iron and steel. यहाँ पे भी process use होता है. Cement industry, यहाँ पे भी process use होता है. Paper, rubber, etc. तो ये सारे काफ़ी सारे industries में process costing एक अपने आप में important role play करता है, because process costing में हर different different process से ही वो product या final product बनेगा. एक process से जो भी आप को आउटपुट मिलेगा वो अगले प्रोसेस का इनपुट बनेगा, और ऐसे ही प्रोसीजर कैरी फॉरवर्ड होते होते फाइनली आपको फिनिश गुड्स मिलेंगे. तो अगर हम प्रोसेस कॉस्टिंग की बात करें, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि प्रोसेस कॉस्टिंग में हम आज के लेक्चर में थियोरेटिकल बेस को डिस्कस करने वाले हैं जो आपके प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग में यूज होंगे. सो you might be aware about the formula which I am going to discuss today, because this formula is the base of process costing. So because aapko cost per unit, jisko hum CPU ke naam se jante hain, cost per unit dhoondne ke liye आपको ये फॉर्मूला का यूज करना पड़ता है. दिस फॉर्मूला इज यूज फॉर कैलकुलेटिंग द सीपीयू, एंड सीपीयू विल बी यूज फॉर कैलकुलेटिंग द एबनॉर्मल लॉस गेन अमाउंट. तो एबनॉर्मल लॉस या एबनॉर्मल गेन में जैसे भी अमाउंट आएंगे, वैसे के वैसे अमाउंट्स को हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, विल बी कैलकुलेटिंग ऑन द बेस ऑफ सीपीयू. तो फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है कॉस्ट पर यूनिट इक्वल टू टोटल कॉस्ट माइनस स्क्रैप वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस डिवाइडेड बाय टोटल इनपुट माइनस नॉर्मल लॉस यूनिट्स. तो काफ़ी बड़ा फॉर्मूला है. स्टूडेंट्स इस फॉर्मूला को याद रखने में उनको थोड़ी डिफिकल्टी होती है, तो दे गेट कन्फ्यूज. तो इसके लिए मैंने एक सिंपल फॉर्मूला बनाया है जो आप याद रख सकते हैं, ताकि आपका कैलकुलेशन एरर जो है वो नहीं हो.
द फॉर्मूला इज टोटल कॉस्ट. देखो टोटल कॉस्ट का मतलब होता है हम क्या करेंगे, हम टोटल कॉस्ट का मतलब है कि हम डेबिट साइड के अमाउंट कॉलम को ऐड करेंगे. तो आपके जो डेबिट साइड में अमाउंट की कॉलम है उसको अगर हम ऐड करेंगे तो दैट इज दी कंसेप्ट ऑफ टोटल कॉस्ट. सिमिलरली हम हमारे क्रेडिट साइड के जो अमाउंट है उसको भी हम ऐड करेंगे. सो इसको ऐड करेंगे और इसको भी ऐड करेंगे, दोनों आपस में हमको माइनस करना है. ये टोटल और क्रेडिट साइड का टोटल, उसको आपस में माइनस करना है, उसको डिवाइड करना है. टोटल ऑफ डेबिट साइड यूनिट्स माइनस टोटल ऑफ क्रेडिट साइड यूनिट्स. तो मैं एकदम बेस से स्टार्ट कर रहा हूँ. जिन स्टूडेंट को प्रोसेस कॉस्टिंग में काफ़ी सारे डाउट्स है वो ये बेस को ध्यान से पढ़े. बहुत से ऐसे हमारे स्टूडेंट्स हैं जिनको ये लेक्चर में से काफ़ी सारी बातें आपको ऑलरेडी पता होगी, लेकिन अगर बेस क्लियर होगा तो आगे के पॉइंट्स हम इजीली पढ़ पाएंगे. सो दिस इज द फॉर्मूला एंड द फॉर्मूला इज टोटल कॉस्ट माइनस स्क्रैप वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस डिवाइडेड बाय टोटल इनपुट माइनस नॉर्मल लॉस यूनिट्स. इसको हम एक शॉर्टकट एक्सपेक्टेड आउटपुट भी बोल सकते हैं. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज एक्सपेक्टेड आउटपुट. तो वी विल बी डिस्कसिंग दिस एक्सपेक्टेड आउटपुट कैसे होता है. देन टाइप ऑफ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देर आर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन विच आर आस्क इन प्रोसेस कॉस्टिंग. सो वील बी डीलिंग विद ऑल द टाइप. इसलिए मैंने टोटल 7 वीडियोज का ये पूरा क्रैश कोर्स डिजाइन किया है जिसमें आपको बेसिक लेवल से लेके हम एडवांस लेवल तक सारे के सारे में क्वेश्चन इसमें करवाने वाला हूँ. और आप मुझ पर ट्रस्ट करें, ये 7 के 7 वीडियोज जिस किसी स्टूडेंट ने परफेक्टली देख लिए उसको प्रोसेस कॉस्टिंग में कोई भी प्रॉब्लम आगे फेस नहीं होगा और आपको 20 में से 20 मार्क्स फुल मिलेंगे. तो लेट अस डिस्कस द टाइप ऑफ क्वेश्चंस विच आर एक्सपेक्टेड. एक होता है नॉर्मल टाइप एक्सक्लूडिंग सेल ऑफ आउटपुट. मतलब ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपको सेल का इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया है, एक प्रोसेस से जो भी आउटपुट होगा सेकेंड प्रोसेस में ट्रांसफर होगा. विल बी डिस्कसिंग दिस ऑल वराइटीज बाय प्रैक्टिकल क्वेश्चन ऑल्सो. द सेकेंड टाइप इज सेल टाइप पार्टली सेल पार्टली ट्रांसफर टू अदर प्रोसेस. तो पार्टली सेल है, पार्टली ट्रांसफर किया अदर प्रोसेस में. तो ऐसे वाला टाइप भी आपको पूछा जा सकता है कि आधा सेल कर दिया, 60% सेल कर दिया, बाकी का ट्रांसफर कर दिया, या फिर 60% सेल कर दिया, बाकी का वेयर हाउस में ट्रांसफर कर दिया. और लास्ट लेवल है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है बिकॉज दिस विल बी कैरिंग 20 मार्क्स एंड दिस ईयर यू आर गोइंग टू गेट प्रोसेस कॉस्टिंग फॉर 20 मार्क्स. तो प्रोसेस कॉस्टिंग में स्टॉक लेवल भी इंपॉर्टेंट है, वो भी हम डिस्कस करेंगे. तो मैं आपको कुछ ऐसा मेथड बताऊंगा कि पूरा प्रोसेस कॉस्टिंग सॉल्व करने से पहले ही आपके पास पूरा का पूरा आंसर होगा. तो लास्ट तक बने रहे. दीज आर सम इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड विच विल बी कमिंग इन प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्विंग. वन इज नॉर्मल लॉस, देन अनदर इज एबनॉर्मल लॉस एंड द थर्ड वन इज एबनॉर्मल गेन. देखो नॉर्मल लॉस मतलब ऐसे टाइप का लॉस जो हमें पता है कि वो होगा ही होगा, ऐसे टाइप का लॉस जो हम अवॉइड नहीं कर पाएंगे. इट इज दैट पार्ट ऑफ प्रोसेस लॉस विच इज कॉज अंडर नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस. दैट मीन्स दिस इज नॉर्मली ऑकर्ड. ऐसे टाइप का लॉस जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते. हमें पता है कि हम अगर इनपुट करेंगे 1000 यूनिट्स का, उसमें से 100 यूनिट्स हमारे लिए नॉर्मली लॉस हो जाएंगे ड्यू टू एन नंबर ऑफ रीजन्स. तो इट इज ऑल्सो रेफर टू एज नॉन कंट्रोलेबल लॉस. तो नॉर्मल लॉस को नॉन कंट्रोलेबल लॉस भी बोला जाता है. तो ये नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल गेन के कंसेप्ट को आप ध्यान से पढ़ के रखें बिकॉज दिस काइंड ऑफ कंसेप्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर थियोरटिकल क्वेश्चन ऑल्सो एंड विच कैन ऑल्सो हेल्प यू टू आंसर दी ऑब्जेक्टिव इन कॉस्टिंग एज कंसर्न. तो इट कैन बी डिवाइडेड एज लॉस बाय वेट एंड लॉस बाय स्क्रैप. तो ये जो नॉर्मल लॉस है ये हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे. नंबर वन इज लॉस बाय वेट एंड नंबर सेकेंड इज लॉस बाय स्क्रैप. तो इसको प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व करना है उसको हम क्वेश्चंस में मैं आपको बताता हूँ. नेक्स्ट इज एबनॉर्मल लॉस. एबनॉर्मल लॉस क्या होता है? देखो हमने प्रेडिक्ट किया था कि 1000 यूनिट्स का हमने इनपुट किया और 100 यूनिट्स का नॉर्मली लॉस हो जाएगा, लेकिन आपने जब एक्चुअली सिचुएशन देखा तो 100 यूनिट्स के लिए जगह पे 150 यूनिट्स का लॉस हो चुका है. तो ऐसे केस में वी हैव जस्ट प्रेडिक्टेड 100 यूनिट्स और वहाँ पे लॉस कितने यूनिट्स का हुआ? वहाँ पे लॉस हुआ 150 यूनिट्स का. 100 का हमने प्रेडिक्ट किया था, 150 यूनिट्स का लॉस हुआ. मतलब एक्स्ट्रा कितना हुआ है? एक्स्ट्रा 50 हुआ है. दिस इज कॉल्ड एज एबनॉर्मल लॉस.
तो एबनॉर्मल लॉस का मतलब होता है ऐसा लॉस जो नॉर्मल लॉस के ऊपर है, ओवर एंड अबव द नॉर्मल लॉस. तो दिस इज कॉज, दिस इज अ पार्ट ऑफ प्रोसेस लॉस विच इज कॉज ड्यू टू एबनॉर्मल सर्कमस्टेंसेस. इस लॉस में ऐसे कुछ स्पेसिफिक रीजन है जो कभी भी हो सकते हैं, जिसके बारे में हम कुछ बोल नहीं पाएंगे. तो दिस आर एबनॉर्मल सर्कमस्टेंसेस. एग्जाम्पल मैंने लिए हैं जैसे कि लेबर का स्ट्राइक हो सकता है, ब्रेकडाउन ऑफ मशीनरी हो सकता है. सो वी आर हैविंग लेबर स्ट्राइक, वी आर हैविंग दी ब्रेकडाउन ऑफ मशीनरी, देयर कैन बी पावर फेलियर ऑल्सो. तो दीज ऑल रीजन्स आर अनप्रेडिक्टेबल. तो ये सारे के सारे रीजन्स जो है वो अनप्रेडिक्टेबल है, इसीलिए ये लॉस को कोई भी बंदा प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, कभी भी हो सकते हैं. तो ये एबनॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में जो भी लॉसेस होंगे उसे हम बोलेंगे एबनॉर्मल लॉस. अभी हम देखेंगे एबनॉर्मल गेन. देखो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, अगर हम इनपुट कर रहे हैं 1000 यूनिट्स को, इनपुट अगर हम 1000 यूनिट्स को कर रहे हैं और मैंने सोचा था कि मेरा नॉर्मल लॉस जो है वो है 100 यूनिट्स का, ठीक है, नॉर्मल लॉस हमारा 100 यूनिट्स का है. लेकिन अभी अगर हम 1000 में से 100 को माइनस करेंगे तो हमको 900 यूनिट्स मिलेंगे. ये 900 यूनिट्स हमारे एक्सपेक्टेड है, लेकिन जब आपने एक्चुअल देखा तब आपके एक्चुअल 910 यूनिट्स का प्रोडक्शन आपको मिल रहा है. सो 900 यूनिट्स हमने एक्सपेक्ट किए थे, 910 का एक्चुअल मिल रहा है, मतलब 10 एक्स्ट्रा मिले हैं. तो दैट इज वाई इट इज एबनॉर्मल गेन. तो एबनॉर्मल गेन कब आता है? जब आपका आंसर नेगेटिव आता है. ये हम पूरी डिटेल में एक वर्किंग नोट में आपको बनाने सिखाऊंगा, जिसमें किस तरीके से एबनॉर्मल लॉस होगा, किस तरीके से एबनॉर्मल गेन होगा. मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आर गेटिंग कन्फ्यूज की व्हेन देर इज एबनॉर्मल लॉस, व्हेन देर इज एबनॉर्मल गेन. तो विल बी डिस्कसिंग दैट इन डिटेल. यही एग्जाम्पल को ऊपर थियोरटिकल बेस में मैंने लिखा है. एबनॉर्मल गेन अराइजेस व्हेन एक्चुअल वेस्टेज लॉस इज लेस देन नॉर्मल वेस्टेज और व्हेन द एक्चुअल आउटपुट इज मोर देन नॉर्मल आउटपुट. एबनॉर्मल गेन अराइजेस ड्यू टू राइज इन द एफिशिएंसी ऑफ द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट. तो हमारी अगर एफिशिएंसी बढ़ती है तो एबनॉर्मल गेन हमें मिलेगा, अगर हम इनएफिशिएंट हो जाएंगे तो एबनॉर्मल लॉस हो जाएगा. सो दैट वाज द कॉन्सेप्ट. अभी टाइप ऑफ अकाउंट्स, कितने टाइप ऑफ अकाउंट्स आपको प्रिपेयर करने हैं इन प्रोसेस कॉस्टिंग. सो पहला है आपको प्रिपेयर करना है प्रोसेस अकाउंट्स. ये तीन हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, यूजुअली तीन प्रोसेस के बेसिस पे आज तक टीवाई के पेपर में पूछा गया है आपको. प्रोसेस के लिए देखो फाइव फाइव मार्क्स ईच प्रोसेस दिया जाएगा. तो 5 × 3 अगर हम काउंट करें तो 15 मार्क्स का तो आपका पूरा प्रोसेस है. रिमेनिंग 5 मार्क्स में दे कैन आस्क 2 मार्क्स का एबनॉर्मल लॉस और 3 मार्क्स का एबनॉर्मल गेन, ऐसा भी पूछ सकते हैं. एक नॉर्मल लॉस अकाउंट भी होता है, वो भी मैं आपको बनाने सिखाऊंगा. और एक कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है, वो भी मैं आपको बनाने सिखाऊंगा. और अगर हम स्टॉक लेवल की बात करें तो उसमें 3 लेजर हमारे प्रोसेस के और सिमिलरली 3 लेजर हमारे स्टॉक के हो सकते हैं. तो दीज आर द वेरियस स्टेप्स ऑफ अकाउंट्स विच वी आर गोइंग टू प्रिपेयर वाइल सॉल्विंग द क्वेश्चंस एज कंसर्न. तो हम सारे के सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, लेकिन आप एक भी वीडियो को मिस ना करें. और अगर ये इनिशिएटिव अच्छा लगता होगा तो अभी ही वीडियो को लाइक कर दे, ठीक है. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है. देखो बच्चों, इसका मैं PDF टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर रहा हूँ. तो टेलीग्राम चैनल को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ताकि ये सारे पॉइंट्स का PDF आपको वहाँ पे मिल सके. देखो सबसे पहले जब हम अभी नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तब और थोड़ा सा बेसिक पार्ट डिस्कस करके हम सीधा प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे जंप कर लेंगे. तो नॉर्मल लेवल जो है, नॉर्मल लेवल में आपको किस तरीके से स्टेप्स फॉलो करने हैं. देखो अगर हम ये सारे स्टेप्स को प्रॉपरली फॉलो करें तो हमारा प्रोसेस कॉस्टिंग का एक भी सम, मैं गारंटी देता हूँ आपको, आपका प्रोसेस कॉस्टिंग का एक भी सम गलत नहीं होगा. यू कैन इजीली स्कोर 15 out of 15 marks इन द प्रोसेस एंड रिमेनिंग 5 marks फॉर योर लेजर. दैट मीन्स यू कैन स्कोर 20 out of 20 marks इन द प्रोसेस कॉस्टिंग. सिर्फ प्रोसेस कॉस्टिंग थोड़ा लेंदी है, बट ये बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है अगर आप ध्यान से इसको समझो. देखो कैसे आपको पोस्टिंग करना है. सबसे पहले मैंने प्रॉपरली क्लियरली लिखा है ताकि आपको समझ में आए. इनपुट डेबिट साइड ऑफ द प्रोसेस. सबसे पहले हमको क्या करना है, इनपुट लिखना है डेबिट साइड ऑफ द प्रोसेस. जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तभी भी फिर से एक बार मैं इसको एक्सप्लेन करके प्रैक्टिकल क्वेश्चन को स्टार्ट करूंगा. तो इनपुट आपको लिखना है, एडिशनल इनपुट आपको याद रखना है आपके सेकेंड प्रोसेस से ही होगा, वो पहले प्रोसेस में कभी नहीं होगा.
उसके बाद आपको सारे के सारे एक्सपेंसेस लिखने हैं डेबिट साइड में, जितने भी एक्सपेंसेस होंगे वो आपको डेबिट साइड में लिखने हैं, और डेबिट साइड में जो एक्सपेंसेस होंगे वो सिर्फ अमाउंट कॉलम में आएंगे, उसके लिए कोई भी यूनिट्स नहीं होगा। तो स्टेप नंबर वन है इनपुट, स्टेप नंबर सेकेंड है एडिशनल इनपुट, बट दिस विल बी फ्रॉम सेकेंड प्रोसेस। स्टेप नंबर थर्ड है ऑल एक्सपेंसेस। तो अगर हम पहले प्रोसेस की बात करें तो ये स्टेप नहीं होगा, इनपुट के बाद सीधा ऑल एक्सपेंसेस। तो ये इनपुट और जो ऑल एक्सपेंसेस है ये आपका डेबिट साइड में होगा। नॉर्मल लॉस, नॉर्मल लॉस हमारा क्रेडिट साइड में होगा। तो क्रेडिट साइड विल बी राइटिंग बाय नॉर्मल लॉस। देर आर टू टाइप्स ऑफ लॉस, वेट लॉस एंड स्क्रैप लॉस। तो हाउ टू राइट दिस वेट लॉस एंड स्क्रैप लॉस आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू व्हेन वी सॉल्व द प्रैक्टिकल क्वेश्चन। सो आपको क्रेडिट साइड में क्या लिखना है, नॉर्मल लॉस लिखना है। तो देखो अब भी हम यहाँ के यहाँ स्टेप को याद रखेंगे। स्टेप नंबर वन है इनपुट डेबिट साइड, स्टेप नंबर सेकेंड है ऑल एक्सपेंसेस डेबिट साइड, स्टेप नंबर थर्ड है नॉर्मल लॉस क्रेडिट साइड। नॉर्मल लॉस होने के बाद बच्चों आपको याद रखना है कि नॉर्मल लॉस होने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स अगले पोस्टिंग में लग जाते हैं और आपका पूरा सम गलत हो जाता है। तो नॉर्मल लॉस होने के बाद की जो स्टेप है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दिस स्टेप इज कैलकुलेट कॉस्ट पर यूनिट। दैट इज कॉल्ड एज CPU, कॉस्ट पर यूनिट वी हैव टू कैलकुलेट। तो CPU आपको कैलकुलेट करना है ध्यान से। इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, फॉर्मूला हम लोग लिख के इसको सॉल्व करेंगे। ये जो CPU आएगा वो CPU का यूज़ होगा आपको एबनॉर्मल लॉस और गेन का वैल्यूएशन करने में। तो एबनॉर्मल लॉस जो है, एबनॉर्मल लॉस आपको याद रखना है क्रेडिट साइड पोस्ट होता है, और एबनॉर्मल गेन जो है वो आपको याद रखना है डेबिट साइड पोस्ट होता है। तो एबनॉर्मल लॉस जो है वो कहाँ पे पोस्ट होगा, वो क्रेडिट साइड पोस्ट होगा, और एबनॉर्मल गेन जो है वो कहाँ पे पोस्ट होगा, डेबिट साइड। और उसके बाद आपको कैलकुलेट करना है बैलेंसिंग फिगर जो आपका बनेगा आउटपुट ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस। यही स्टेप्स है, इसी को मैं फॉलो करने वाला हूँ। इसी के साथ हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के लिए वीडियो को लाइक कर दे अभी, और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे बेनिफिट मिल पाए, जो स्टूडेंट्स को प्रोसेस कॉस्टिंग में काफ़ी सारे डाउट्स है और काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स वो प्रोसेस कॉस्टिंग के लिए फेस कर रहे हैं। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को टिक करें ताकि आपको टाइमली रेगुलरली नोटिफिकेशंस मिलते रहे। टिल देन एज ऑलवेज वर्क हार्डर बी स्मार्टर। थैंक यू वेरी मच, बाय बाय, बी एट होम, बी सेफ, एंड लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।